अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्तों खैरियत से होंगे। आज हम आपको एक न्यू व्लॉग दिखाएंगे जो जंग के एरिया में है। आज हम आपको जंग की सैर कराएंगे और हम आज आपको जंग की हेड टीम दिखाएंगे। दरिया चनाब और जिस नाम से पुकारा जाता है वो नाम है हेड टीम। यहाँ पर चारों तरफ पानी पानी दिखाई दे रहा है हमको। और आसमान पर बहुत ही प्यारे बादल छाए हुए हैं, बहुत ही सुनहरे बादल हैं और नीचे दरिया चनाब और बहुत ही खूबसूरत मंजर है आपके सामने। यहाँ आपके सामने बारिश का बहुत ही बड़ा इम्तिहान है, यानी कि बारिश आने का बहुत ही खतरा है।